काही दिवसांपासून सिरोंच्या तालुक्यात महावितरण कडून स्मार्ट मीटर लावण्यात येत आहे जर स्मार्ट मीटर लावणं बंद न केल्यास सिरोंच्या तालुक्यातील के समस्त जनता येत्या काही दिवसात सिरोंच्या तहसील कार्यालयासमोर आंदोलनाला बसणार असं सिरोंच्या तालुक्यातील सर्व पक्षीय कडून महावितरणचे सहाय्यक अभियंता समर्थ यांना निवेदन दिलं व नंतर सिरोंचे येथील तहसीलदार यांना ही निवेदन देऊन सांगण्यात आलंय काही दिवसांपासून सिरोंच्या तालुक्यात महावितरण कडून स्मार्ट मीटर लावण्यात येत आहे जर स्मार्ट मीटर लावणे थांबवलं ला नाही तर आम्ही येत्या काही दिवसात सिरोंच्या तालुक्यातील समस्त जनता तहसील कार्यालयात समोर आंदोलन करणार तरी मीटर थांबवावं यासाठी सिरोंच्या तालुक्यातील सर्व पक्षीयांकडून तहसीलदार यांना निवेदन देऊन सांगण्यात आलंय कारण सिरोंच्या येथे नेटवर्क समस्या लाईट समस्या जास्त प्रमाणात असते शेतकरी शेतमजूर कष्टकरी असून सिरोंच्या तालुक्यात जास्त प्रमाणात असल्यानं स्मार्ट मीटर लावणं तर गोरगरीब जनतावर अन्याय होईल असं सर्व यांनी निवेदनात म्हटलंय या अनेक दिवसांपासून विद्युत महावितरण कंपनीतर्फे स्मार्ट मीटर लावण्यात येत आहे याचा फटका या भागातील आदिवासी गोरगरीब शेतकरींना बसणार आहे तरी या भागात गेल्या अनेक वर्षांपासून नेटवर्कच्या समस्या आहेत व्होल्टेजच्या समस्या आहेत याकडे दुर्लक्ष होत आहे आणि आज महावितरण कंपनीतर्फे या स्मार्ट मीटरमुळे या भागातील नागरिकांना मोठा फटका बसणार आहे तरी आज सिरोंचातील नागरिकांतर्फे माननीय जिल्हाधिकारी यांना माननीय तहसीलदार मार्फत निवेदन देण्यात येत आहे की लवकरात लवकर स्मार्ट मीटर लावणे बंद करण्यात यावी अन्यथा सिरोंच्या नागरिकांतर्फे आंदोलन करण्यात येईल तालुका तालुकाचे जो एम की तरफ से स्मार्ट मीटर लगा रहे उसके ऊपर बहुत बड़ा गरीब लोगों को अन्याय होने वाला है इसमें आदिवासी ज़िला है यहाँ आदिवासी ज़िले पर ज़्यादा जोर दो रहे, यहाँ तो एक तो लोड शेडिंग है करंट भरा फैन बराबर नहीं चलते और ये क्या बोलते बी का नेटवर्क दस साल से हम चला रहे कोई देखने वाला माए बाप नहीं है बैंकों में लोग आ रहे परेशान होकर पूरे चार चार दिन में काम रहता है बी एस एल नहीं उसके ऊपर ना ध्यान देते हुए बड़े बड़े मीटर लगा के स्मार्ट मीटर वगैरह लगा रहे हैं गरीबों को मार डाल रहे हैं इसके ऊपर क्या कितना बड़ा परिणाम होने वाला है ये गवर्नमेंट सोचना चाहिए और ये स्मार्ट मीटर जो है सिरोचा में ना लगाए बॉम्बे में लगाओ बॉम्बे में क्यों नहीं लगा रहे नागपुर में क्यों नहीं लगा रहे यहीं से क्या आपको इसके ऊपर विशेष ध्यान देना चाहिए और बंद करना चाहिए नहीं तो सिरोंचा के पूरे लोग भड़क जाएंगे आंदोलन करेंगे मीटर नहीं रहेंगे ऑफिस भी नहीं रहेंगे ये हाल हो जाएगा गढ़चिरौली ज़िले में पहली बात ग्रस बाग है और इस बाग में सिरोंचा तालुका के लिए जो स्मार्ट मीटर लगा रहे और एम एस एफ की ओर से टेंडर करके इसके पहले सभी लोगों के पास मीटर है और उस पर कोई ध्यान नहीं देते हुए वोल्टेज की प्रॉब्लम है बिल वगैरह तो कम से कम एक सामान्य नागरिक के लिए दो हज़ार अठारह सौ पंद्रह सौ ऐसा बिल आ रहे और उसी तरफ से वो मीटर निकाल के अभी स्मार्टफोन करके टेंडर करके बड़े बड़े उद्योगपतियों को ये टेंडर दे के गरीब जनता को मार डालने के लिए सिरोंचा तहसील में जो स्मार्टफोन स्मार्ट मीटर लगाना जा रहा है ये अगर बंद नहीं होने से हम बड़े बेमानी से और जनता की ओर से सिरोंचा तहसील में बड़ी मोर्चा निकाल कर ये बंद करना चाहते हैं और आंदोलन भी करने के लिए हम तैयार हैं और इसके लिए जान लगाकर जान देने के लिए भी तैयार है जनता और इस सरकार से त्रस्त होकर जनता ने बड़े ये टेंडर करके उद्योगपतियों को बड़ा करने के लिए ऐसे जो हरकत कर रही है मै भी इस पर ध्यान नहीं देते हुए ऐसे ऐसे मीटर लगाकर गरीब जनता को मार डालना चाहती और ऐसे में ये दो दिन में बंद करना चाहिए नहीं तो हम श्रीवंचन तहसील से बड़ा मोर्चा आंदोलन कर करना चाहते स्टार महाराष्ट्र न्यूज गडचिरोली नवनवीन घडामोडी पाहण्यासाठी स्टार महाराष्ट्र न्यूज ला सबस्क्राईब करा आणि ताज्या बातम्यांचे अपडेट मिळवण्यासाठी बेल आयकॉन ला प्रेस करा आणि परिपूर्ण बातमी बरोबर रहा इतरांपेक्षा एक पाऊल पुढे